एक छोटे से गांव के पास हरा भरा जंगल था। मकर संक्रांति का दिन आ रहा था। इंसान तो अपनी तैयारियों में थे, लेकिन इस बार जंगल के जानवरों ने भी फैसला किया, हम भी मकर संक्रांति मिलकर मनाएंगे। गाय माता बोली, मैं सबके लिए दूध और दही दूंगी ताकि तिलकुट बने। बैल ने कहा, मैं खेत से ताज़ा गन्ना और तिल लाऊंगा। पक्षियों ने आसमान में रंग बिरंगी पतंगे उड़ाईं। चींटियों के लिए सबने मीठे तिल के दाने रखे। कुत्ते ने सबकी रखवाली की। हाथी ने अपनी सूंड से ढोल बजाया और घोड़ा खुशी से दौड़ने लगा। सूरज देवता मुस्कुराए और पूरा जंगल खुशियों से भर गया।